फलोदी वन्यजीव प्राणियों व विदेशी मेहमान प्रवासी पक्षी कुर्जा पर जानलेवा साबित चाइनीज मांझा कुर्जा विचरण क्षेत्र किचन में एक कुर्जा आई चाइनीज मांझे की चपेट में हुई गंभीर रूप से घायल लगातार पक्षियों की चाइनीज मांझे से कटकर घायल होने के मामले आ रहे हैं सामने जिससे मानव जीव भी अछूता नहीं बाइक व साइकिल सवार भी चाइनीज मांझे से घायल होते देखे जा रहे हैं फलोदी में चाइनीज मांझा बड़ी मुसीबत बनकर एक समस्या के रूप में ले रहा है नया मोड़ पक्षी प्रेमी शिवाराम माली ने दी जानकारी